people just showing up to achieve whatever they want. So I would like to congratulate you all in your path to success with Engineer Stack. But what exactly is Engineer Stack? Well, Engineer Stack is an organization that aims to bridge the gap between our student life and professional life. Because, you know, there's so many things that university don't teach us before going into the professional life. So Engineer Stack is basically, we have built Engineer Stack to just aware the students and tell the students the things that they don't teach in university. So we do webinars every week now and then, and we are on different Facebook pages. You can follow up on different social media pages, and we would like to have you guys on board. We would like to have you guys and help you guys in your professional career. So enough about me, because those who join the current webinars are going to get the certificate at the end, after 2 weeks. So make sure you fill the response form, and after, it just in case you miss any of the webinars or any previous webinars and you want to know about a certain topic, so you can join us on our YouTube page. It's on Engineers, it's with the name Engineers Talk, and you can actually go there and watch a recording of different webinars. So enough about Engineers Talk, let's jump to today's topic, that is study in Germany. Well, Germany have been one of the top destinations for studies for students all around the world. Like, top destination have been USA, no doubt, but you know that studying in USA can be a little expensive even after there's a lot of scholarships. So Germany, people prefer Germany because, you know, it's a beautiful land with a lot of landscapes, and also is famous for higher education all around the world. It provides state-of-the-art technology. Its universities have leading professions and high technology. Mostly Germany is famous for technology. And now I would like to introduce today's guest speakers, because we felt like we need to introduce two perspectives. One should be our intern perspective on an international student, the people who is born to the Germany to take the education itself. Another perspective should be someone who have been living in Germany all their life. That means the national. So first of all, I would like to invite our first guest speakers. That is Mr. Zishan Muhammad. Mr. Zishan, I would like to like you to open your mics and cameras as well. Okay, so am I audible? Assalamu alaikum, Mrs. Yeah, we can hear you, Mr. Zishan. And we are so glad to have you on board with us, because, you know, there are so many, a little amount of people who are working for the youth in Pakistan, are working for the betterment of our youth, and like really working on solving the problems. So we are so grateful to have you on board, to that you took your precious time out and be with here with us, with all the Pakistani students who are want to go to the German university. So welcome to our first webinar. Nice to meet you. Thank you. Thank you so much. And now I would like to invite our second guest speaker, Ms. Kay Hesey. Ms. Kay Hesey, are you there? I think she has not joined yet. Okay, so we will welcome when she joins afterwards. For currently, Mr. Zishan, you as an international student, I would like you, like, thank you, because, you know, very little people are working towards the betterment. So I would like to thank you again, once again. And now I would like you to continue from here. Okay, thank you so much. Okay, let me share my screen. Okay.
Okay, so can anybody confirm that is everything okay? Yeah, we can see your screen. Not the PowerPoint, but we can currently see your screen. Yes, now we can also see your PowerPoint. Okay, it's on full screen or no, on you the have side? To do the full screen. It's all of the slides, so you have to do the full screen. Okay, we just wait for the next 5 minutes because a lot of people are joining. So at exact 5:05, we will start our session. Well, all of those who are joining and have been joining, welcome. This is the webinar from Engineers Talk. We are so glad to have you guys on board. We would like to help you with your professional journey, and we do webinars every now and then to help you with the professional journey. So I would really like to request you all to like not open your mics and turn off or mute your mics. So it is a humble request, and be patient. Question answer session would be in the end. So don't ask question and interrupt the our speaker. Please be respectful. And I would like you guys to ask all of your questions at the end of the session in 30 minutes. We will end 15 to 20 minutes. We would give you guys some time so you can ask your questions there. Okay, Mr. Mohammad Zishan, I think we should start now. Okay, I don't know how many people are there. Let me check. Okay, so yeah, a lot of people have joined. Okay, hello and assalamu alaikum. My name is Mohammad Zishan Anwar, and we are here for a webinar series. And today our webinar is on study and life in Germany. I'll try to keep it bilingual in English and Urdu both, because there are people from India as well and other countries. So I'll try to keep it bilingual most of the time. I'll try to speak in Urdu for better communication. So let's just start. Study and life in Germany. Okay, let me first introduce myself. Currently, I'm doing my Master's of Science in Power Engineering from Technical University of Munich, one of the top institute of Germany, and it's in the top 20 rankings around the world. So previously in Pakistan, I did my bachelor's in mechanical engineering from NED University, Karachi. And apart from that, I'm also serving as an honorary secretary at Institution of Mechanical Engineers. And at the end of the webinar, if you want to contact me, here is my email address, and we will discuss this further. Okay, so let's start from a quote. If you want something you never had in your life, you have to do something you have never done. Hamare yahan normally Pakistan or subcontinent region mein bahut sare log aise hain jo sochte bahut zyada hain aur jinko sochne ka bahut shauk hota hai, lekin jab wo kisi bhi kaam ko karne ke liye aage badhte hain to kabhi bhi wo kar nahi pate. Uske reasons yahi hain, ya to wo dar jate hain या उनके पास इतनी इंफॉर्मेशन नहीं होती कि वो अपना पहला कदम उठाएं. तो पहला कदम हमेशा उठाना ज़रूरी होता है, और अगर आपने अपना पहला कदम उठा लिया तो फिर आप आगे बढ़ते रहते हैं. ओके, सो इट्स अ काइंड ऑफ अ लिटिल मोटिवेशन. दोज हु वांट टू परस्यू देयर गोल्स इन जर्मनी. ओके, लेट्स स्टार्ट विद टुडेज सेशन. Our today's session is divided into two parts.
द पार्ट वन जो मैं प्रेजेंट करूंगा वो है अ डिटेल्ड प्रोसीजर ऑफ एप्लीकेशन टू जर्मनी फ्रॉम पाकिस्तान और वी कैन से सब कॉन्टिनेंट बिकॉज जो प्रोसीजर है वो मोर और लेस सेम ही होता है. और जो सेकेंड पार्ट है उसमें हम ये चीज़ देखेंगे कि वंस यू रीच जर्मनी जो अपॉर्चुनिटीज़ और फ्यूचर जो हम जर्मनी में देखते हैं. तो द सेकेंड पार्ट जो है माई कोलीग काय विल प्रेजेंट एंड द फर्स्ट पार्ट विल बी फ्रॉम माई सेल्फ. ओके, इन द पास्ट बहुत सारे बच्चे मुझसे बहुत सारे सवालात पूछते थे कि जर्मनी आप कैसे पहुँचे. कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चंस भी होते थे अबाउट स्कॉलरशिप एंड कितने एक्सपेंसेस लगते हैं, क्या प्रोसीजर है फ्रॉम द बेसिक टिल एंड. हर हर बच्चे को एक एक इन्फॉर्मेशन चाहिए होती थी. लेकिन एक मसला ये था कि हमारे पास कोई प्लेटफॉर्म नहीं था जिस पे रह के हम ये चीज़ डिस्कस कर सकें. इवन मेरे टाइम पे भी मुझे गाइडेंस करने वाला कोई नहीं था, आई डिड ऑल माई सेल्फ. लेकिन रिसेंटली मैंने ये देखा है कि हमारी बहुत अच्छी कम्युनिटी बन गई है और बहुत सारे लोग हैं जो हेल्प करते हैं. लेकिन स्टिल स्टूडेंट्स जो हैं उनकी रिसर्च स्किल्स थोड़ी अच्छी नहीं है, दे जस्ट वॉन्ट के कोई एक बंदा उनका हाथ पकड़े और उनको लेके जर्मनी चला जाए. तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता और हमें हमेशा इस चीज़ को जहन में रखना चाहिए, हमें मेहनत करनी पड़ती है. और अगर आप सबका जर्मनी आने का इरादा है तो आज का जो वेबिनार है तो मैं इस चीज़ को प्रॉमिस करता हूँ कि ईच एंड एवरीथिंग अ सिंगल पार्ट ऑफ इट हम लोग डिस्कस करेंगे इस वेबिनार में. और फिर एट द एंड ऑफ द वेबिनार काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी आप लोगों को. तो जो भी क्वेश्चंस हैं आप लोगों के क्वेश्चन जो हैं कमेंट बॉक्स पे साथ साथ लिखते भी रहेगा, हो सकता है उसके आंसर्स मीनवाइल मिड ऑफ द प्रेजेंटेशन या एंड ऑफ प्रेजेंटेशन में मैं दे दूं. लेकिन अगर नहीं हो पाए तो आई विल प्रॉमिस कि मैं सारे क्वेश्चंस के आंसर दूंगा. और मैंने काफ़ी मेहनत करी है इस प्रेजेंटेशन के लिए फॉर द फर्स्ट टाइम. तो आई होप कि ये जो सेशन है आप सबके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा. के लेट्स स्टार्ट जो मेरा पार्ट है जिसको मैंने नाम दिया है डिटेल्ड प्रोसीजर ऑफ एप्लीकेशन. तो इसमें हम कुछ पॉइंट्स डिस्कस करेंगे, व्हाई जर्मनी, व्हाई नॉट एनी अदर कंट्री इन द वर्ल्ड, एंड इफ यू डिसाइड यू वांट टू गो टू जर्मनी देन हाउ टू स्टार्ट सर्चिंग फॉर द यूनिवर्सिटीज. काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इस चीज़ पे घबरा जाते हैं कि हम यूनिवर्सिटीज़ के बारे में कैसे सर्च करें, हमें बस जाना है लेकिन हमें नहीं पता कि हमें स्टार्ट कैसे करना है. तो मैं आपको ये चीज़ सिखाऊंगा कि आप लोग को एक पहला कदम कैसे रखना है. नेक्स्ट आई विल डिस्कस डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड फॉर एप्लीकेशन ऑफ एडमिशन. वेन एवर यू आर अप्लाइंग फॉर एडमिशन क्या क्या डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको कंप्लीट करने हैं, उन सबको मैं डिटेल में डिस्कस करूँगा जो जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं. अपार्ट फ्रॉम दैट बहुत सारे बच्चे जो अभी अप्लाई कर रहे हैं उन्होंने एक वर्ड सुना होगा, यूनी असिस्ट. सो इस चीज़ को भी हम डिस्कस करेंगे कि यूनी असिस्ट क्या है. वेन यू कम्प्लीट योर डॉक्यूमेंट्स तो क्या की फैक्टर्स हैं जो आपके एडमिशन को आपको एडमिशन हासिल करने के लिए आपके पूरे होने चाहिए, तो उनकी फैक्टर्स को भी डिस्कस करेंगे. फिर उसके बाद हम मेरी जो यूनिवर्सिटी है टेक्निकल यूनिवर्सिटी ऑफ म्यूनिक उसका एडमिशन क्राइटेरिया भी देखेंगे कि क्या पॉइंट्स वो लोग चेक करते हैं जिसके बाद एडमिशन स्टार्ट होता है. और उसके बाद फिर वो चीज़ देखते हुए वहाँ हमें एडमिशन देते हैं. तो मेक श्योर अगर हमें एडमिशन चाहिए किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में तो हमें उसका क्राइटेरिया लाजमी पता होना चाहिए. अगर हम उस क्राइटेरिया को फुलफ़िल करेंगे तभी हमें एडमिशन मिलेगा. बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं वो थोड़ी रिसर्च नहीं करते, वो बस ऐसे ही अप्लाई कर देते हैं लेकिन फिर इन दी एंड उनके एडमिशन नहीं हो पाते तो वो डिसहार्ड हो जाते हैं. अपार्ट फ्रॉम दैट कल इन द फीडबैक फॉर्म मैंने देखा था काफ़ी सारे बच्चों ने स्कॉलरशिप के बारे में पूछा था कि स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं इफ़ यू आर अप्लाइंग फ्रॉम हेयर और जर्मनी टू. कुछ पार्ट स्कॉलरशिप का मैं डिस्कस करूँगा जो आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, कुछ पार्ट जो है मेरी कुलीग वो डिस्कस करेंगी. एंड द नेक्स्ट पार्ट इज़ वीज़ा प्रोसीजर. अगर आपका एडमिशन हो गया कॉन्ग्रेचुलेशंस. उसके बाद फिर जो वीज़ा प्रोसीजर है इसके लिए बहुत सारे बच्चे हमारे जो कंसल्टेंट्स हायर करते हैं कि उनका वीज़ा लग जाए, तो उस चीज़ को भी हम डिस्कस करेंगे. और होपफुली एट द एंड ऑफ द वेबिनार
आपको किसी और इंसान की ज़रूरत नहीं होगी कि वो आपको गाइड करे कि किस तरह अप्लाई करना है. एंड द लास्ट वन इज़ द कॉस्ट फॉर एप्लीकेशन. हमें कितने पैसे चाहिए जर्मनी जाने के लिए, हमारा कितना खर्चा होगा, ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है क्योंकि इन द एंड यही चीज़ मैटर करती है. तो आई होप सब एक्साइटेड होंगे. काइंडली ज़रा मैसेज कर दें कि वी आर एक्साइटेड फॉर दिस प्रोग्राम, ताकि मुझे पता चले सब इंगेज हैं. सो ओके, सो लेट्स स्टार्ट. एंड माय नंबर वन क्वेश्चन इज, डू यू रियली नीड अ कंसल्टेंट टू अप्लाई फॉर जर्मनी? एंड माय आंसर इज एब्सोल्युटली नॉट. देर आर मेनी रीजंस बिहाइंड दिस. नंबर वन, लेट मी टेल यू द रियलिटीज ऑफ द कंसल्टेंट, बिकॉज ये एक बहुत बड़ी चीज़ है जो मैं देखता हूँ. स्टूडेंट्स एक बहुत बड़ी गलती करते हैं कि वो कंसल्टेंट्स के आई कैन से जाल में फंस जाते हैं, और फिर उसके बाद उनको पता नहीं होता कि अब क्या करना है. तो बहुत सारे कंसल्टेंट्स हैं, मैं पाकिस्तान की स्पेसिफिकली बात करूँगा क्योंकि मुझे यहाँ का आइडिया है. दे चार्ज अराउंड 30,000 to 50,000, इवन 1,80,000 to 2 lakhs, 3 lakhs इवन, जस्ट फॉर अप्लाइंग टू जर्मनी. तो मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं जो विद द हेल्प ऑफ कंसल्टेंट्स आए हैं, तो उनका एक्सपीरियंस आपके सामने मैं रखता हूँ. वन ऑफ माई फ्रेंड, उन्होंने एक बहुत अच्छी कंसल्टेंसी सर्विस है कराची में, बेसिकली मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन उनके थ्रू अप्लाई किया एंड दे चार्ज हिम अराउंड 1,80,000 जस्ट टू अप्लाई फॉर जर्मनी. और फिर वो वहाँ आपसे ऐसी बातें करते हैं कि कंफर्म एडमिशन होगा, कंफर्म वीज़ा लगेगा, एंड देर आर सम रबिश थिंग्स जिसमें हम लोग बेसिकली फंस जाते हैं. एक चीज़ हमेशा ज़िंदगी में याद रखिएगा कि अगर हमें चीज़ों के बारे में वाकई पता है कि क्या चीज़ें क्या हैं, उनकी टेक्निकलिटीज़ पता है, तो हमें किसी इंसान की ज़रूरत नहीं है. तो एट द एंड ऑफ द वेबिनार आई बिलीव कि आप सबको काफ़ी सारी चीज़ें पता चल जाएंगी, और उसके बाद आप अपना होमवर्क भी स्टार्ट कर देंगे जो इंटरेस्टेड हैं जर्मनी आने के लिए. एक और चीज़ बस मैं ये बता दूं, कंसल्टेंट्स करते क्या हैं. कंसल्टेंट्स की स्ट्रेटजी ये होती है, उनके कुछ यूनिवर्सिटीज़ के साथ लिंक्स होते हैं इधर जर्मनी में. तो वो क्या करते हैं, वो उनसे बोलते हैं कि हम आपको 30 नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ला के देंगे, तो आप क्या करेंगे कि आप हमें उसके कुछ पैसे देंगे. तो वो कंसल्टेंट्स जो हैं सिर्फ आपको उन्हीं यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई करवाते हैं जिन जिनका उनसे ताल्लुक़ होता है. उसके अलावा अगर आप उनको कोई अच्छी यूनिवर्सिटी का नाम देंगे ना, तो बोलेंगे नहीं, हम आपका एडमिशन नहीं करा सकते और हम आपका वीज़ा अप्लाई कर देंगे. तो उसकी भी कोई ज़रूरत नहीं है. एक चीज़ तो ये. दूसरा, मेरे फ्रेंड थे, क्योंकि हम लोग वहाँ पाकिस्तान में बैठे होते हैं तो हम लोग को तो आइडिया नहीं होता जर्मनी में कौन सी जगह कहाँ है. कंसल्टेंट बोलता है यहाँ मैंने आपका एडमिशन करा दिया, हम बहुत खुश हो जाते हैं, एडमिशन हो गया, अब मेरा वीज़ा लग रहा है, मैं जर्मनी चला जाऊँगा. लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट जो यहाँ जर्मनी आते हैं, वो यहाँ आके एक चीज़ देखते हैं कि उनकी जो यूनिवर्सिटीज़ है कोई गाँव में आएगी, कोई दूर दराज से इलाके में जहाँ उनको पता ही नहीं. फिर वो जब यहाँ आते हैं, मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स को देखा है, वो रोते हैं इस चीज़ के लिए कि हम कहाँ आ गए, हम फंस गए, क्योंकि ना वहाँ कोई इंग्लिश बोलने वाला होता है, इवन बहुत सारे लोग हैं जो जर्मन बोलते हैं सिर्फ, और ना उनको वहाँ जॉब्स मिलती हैं, और काफ़ी मसले होते हैं. तो फिर एक तो आपके पैसे भी ज़ाया होते हैं, और फिर यहाँ आके आप अपना फ्यूचर भी बर्बाद कर देते हैं. फिर आप फिर जाके जब इंसान कोई गलती करता है, तो फिर उसके बाद उसकी आंखें खुलती हैं कि हाँ मैंने गलती करी है. तो इस चीज़ को जहन में रखना है कि वी डोंट नीड कंसल्टेंट्स इफ़ वी वांट टू अप्लाई फॉर जर्मनी. लेट्स स्टार्ट. माय नंबर वन क्वेश्चन जो बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं, व्हाई जर्मनी, व्हाई नॉट यूएसए, व्हाई नॉट कनाडा, व्हाई नॉट ऑस्ट्रेलिया, देर आर मेनी अदर गुड कंट्रीज, लेकिन व्हाई स्पेसिफिकली जर्मनी? तो देर आर इफ्स एंड बैड्स, देर आर गुड एंड बैड फॉर बोथ साइड्स, लेकिन मैं आपको सिर्फ इस वेबिनार में बताऊंगा कि वाई जर्मनी एंड वाई नॉट दीज अदर कंट्रीज. आई हैव जस्ट टू स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स.
नंबर वन इज फ्री एजुकेशन इन जर्मनी. जितनी भी पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ हैं वो अपार्ट फ्रॉम स्कॉलरशिप, बात कर रहा हूँ मैं अपार्ट फ्रॉम स्कॉलरशिप, वो हमें फ्री एजुकेशन देती हैं. फ्री एजुकेशन से मुराद है इफ़ अ गुड यूनिवर्सिटी इन US, कैनेडा और ऑस्ट्रेलिया, अच्छी यूनिवर्सिटीज़ की मैं बात करूँगा, जिन जिनके मैं कंपेरिजन कर सकूँ जो मेरी यूनिवर्सिटीज़ हैं जिसमें मैं पढ़ूँ, तो जो अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें जो आपके मास्टर्स होते हैं, स्पेसिफिकली मैं मास्टर्स की बात कर रहा हूँ, बैचलर्स का भी तकरीबन सेम सेम क्राइटेरिया है, तो उनकी जो फीस होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा होती हैं. फॉर एग्जाम्पल इफ़ यू अप्लाई फॉर कैनेडा, अगर आपकी कोई अच्छी यूनिवर्सिटी देखते हैं आप, जिस लाइक यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो, मैकगिल और भी दूसरी यूनिवर्सिटीज़ हैं, तो एक जो मास्टर्स है वो आपको अराउंड पाकिस्तानी आई कैन से 60 लैक्स का पड़ता है सिर्फ एक मास्टर्स. मास्टर्स की फ़ीस बता रहा हूँ मैं, बस ट्यूशन फीस. इवन वही चीज़ US में भी है, वही चीज़ ऑस्ट्रेलिया में भी है. अब यहाँ जो हमें स्कॉलरशिप्स भी मिलती हैं, स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप मिल जाती हैं, लेकिन वो फुली फंडेड नहीं होती, ज़्यादातर स्कॉलरशिप्स फुली फंडेड नहीं होती, तो उसमें ये होता है आपका 20% वेव ऑफ हो जाता है, 30% वेव ऑफ हो जाता है, अगर आप बहुत ही अच्छे हैं तो 50% वेव ऑफ हो जाता है, तो फुली फंडेड स्कॉलरशिप्स बहुत कम मिलती हैं. तो इट्स लाइक अराउंड यू आर सेविंग मिलियंस ऑफ रुपीस फॉर योर सेल्फ यू आर चूजिंग जर्मनी, क्योंकि जर्मनी में वही चीज़, वही ट्यूशन फी ज़ीरो है और वही क्वालिटी ऑफ एजुकेशन प्रोवाइड करी जाती है जो आपको दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में प्रोवाइड करी जाएगी, क्योंकि आई कैन विटनेस दिस, मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो इन कंट्रीज़ में भी हैं और वो वहाँ पढ़ रहे हैं, तो मैं इस चीज़ को कह सकता हूँ कि दे आर मोर और लेस, नॉट इक्वल बट दे आर मोर और लेस, यू कैन से इक्वल. सो एक पॉइंट तो ये, दूसरा पॉइंट ये है कि अगर आप इन कंट्रीज़ में जाते हैं तो फॉर द 2 ईयर्स जब आप मास्टर्स कर रहे होते हैं या बैचलर्स कर रहे होते हैं, तो सिर्फ US के अलावा अगर कैनेडा ऑस्ट्रेलिया की बात करें, कैनेडा ऑस्ट्रेलिया में आपको वर्किंग स्टूडेंट जॉब्स में नहीं मिलती. वर्किंग स्टूडेंट जॉब से मुराद है कि अगर आप इन जर्मनी अगर आप किसी भी कंपनी में, किसी टेक्निकल इंस्टीट्यूट में अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अप्लाई करते हैं और आपको वर्किंग स्टूडेंट जॉब मिलती है. जस्ट लाइक अगर आपका मास्टर्स या बैचलर्स ख़त्म हो जाता है और किसी कंपनी में आप काम कर रहे हैं तो उसी तरह काम करेंगे जिस तरह आप एज अ वर्किंग स्टूडेंट काम करते हैं. वर्किंग स्टूडेंट में आप पार्ट टाइम जॉब करते हैं जस्ट लाइक 20 आवर्स पर वीक, उसकी उसमें आपकी सैलरी कम होती है लेकिन जो आपका वर्क एक्सपीरियंस होता है वो बिल्कुल सेम होता है, जस्ट लाइक एनी अदर ऑर्गेनाइजेशन इफ़ यू जस्ट ग्रेजुएटेड और ग्रेजुएशन के बाद जो आप काम करेंगे. जर्मनी में और जॉब्स बहुत कम हैं और इन कंपैरिजन विद कनाडा, ऑस्ट्रेलिया एंड US, USA में जितने भी स्टूडेंट, ज़्यादातर स्टूडेंट जो हमारे जाते हैं वो ज़्यादातर और जॉब्स कर रहे होते हैं, क्योंकि उनको अपने लिविंग के लिए, लिविंग एक्सपेंसेस के लिए भी पैसे चाहिए होते हैं, तो वो ज़्यादातर और जॉब्स कर रहे होते हैं. तो ये दो पॉइंट्स थे जिन्होंने मुझे कन्विंस किया था कि मैं जर्मनी चूज़ करूँ और इसी वजह से मैं जर्मनी आया हूँ. सो अगर आप में से किसी ने अपना माइंड बना लिया है जर्मनी आने के लिए, तो लेट्स स्टार्ट कि हमें अपना पहला कदम कैसे उठाना है. नंबर वन क्वेश्चन जो आप लोग अपने आप से पूछेंगे, अपना इंटरेस्ट, अगर आपने बैचलर्स किया है या अगर आपने इंटरमीडिएट करा है, ए लेवल्स, वट एवर, जो भी किया है, जिस भी आप डिग्री में अप्लाई करना चाह रहे हैं, तो अपना इंटरेस्ट ढूंढें कि आपको करना क्या है, वॉट यू एक्चुअली वॉन्ट टू डू. उसके लिए दो चीज़ें मैं बता दूँ, दो पॉइंट्स हैं. एक तो ये कि अगर आपको किसी भी चीज़ के काम करने में मज़ा आता है, आपको लगता है यार ये फील्ड मेरा पैशन है, तो गो फॉर इट. आप ये नहीं देखें कि उसका फ्यूचर है या नहीं. अगर आपका कोई भी चीज़ में पैशन है आप सिर्फ उस फील्ड को चूज़ करें और उसी में एक्सेल करें. सेकेंड पॉइंट मैं ये बताऊँगा, अगर आपको ये चीज़ नहीं पता, बहुत सारे स्टूडेंट्स ये होते हैं उनको नहीं पता होता कि हमारा पैशन क्या है, तो फिर इस पॉइंट पर हमें ये सोचना चाहिए कि हमें क्या, कौन सी फील्ड है जिसका फ्यूचर होगा. अगर आप इंजीनियरिंग साइड पे देखें तो नाउडेज एवरीथिंग इज़ कन्वर्टिंग टू कंप्यूटर साइंस, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, और अगर आप इंजीनियरिंग साइड से देखें तो एक और चीज़ बताऊँ, इलेक्ट्रॉनिक्स की जो फील्ड है उसका काफ़ी बूम आने वाला है क्योंकि एवरीथिंग इज़ शिफ्टिंग टू इलेक्ट्रॉनिक्स. तो ये मेरी तरफ से रिकमेंडेशन हैं, लेकिन अपनी तरफ से भी आप लोग इस पर होमवर्क कर लें, कुछ फील्ड देख लें. अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर इंजीनियरिंग से हट के
बीबीए करना चाहते हैं, मैनेजमेंट में आना चाहते हैं, मैनेजमेंट इज़ एन एवर ग्रीन फील्ड, आप इसमें हमेशा आगे बढ़ सकते हैं. सेकेंड पॉइंट इज़ कंसल्ट विद योर सीनियर्स और मेंटोर्स, उनसे पूछें. अगर कुछ समझ नहीं आता, कोई नहीं मिलता, तो गूगल पे लिखें. आप जो भी सवाल गूगल पे लिखेंगे, आपको बहुत सारे आर्टिकल्स मिल जाएंगे, उस पर आपको आंसर मिलेगा. नेक्स्ट पॉइंट इज़ डार्ट वेबसाइट. बहुत सारे लोग जो जर्मनी में अप्लाई करना चाहते हैं, इन्होंने इसका नाम लाजमी सुना होगा, इसको मैं आगे डिस्क्राइब भी करूँगा, वॉट इज़ डार्ट. इसके अलावा अदर वेबसाइट्स भी हैं, जस्ट लाइक मैंने इनके लिंक्स शेयर कर दिए हैं आपके साथ, स्टडी इन जर्मनी, मास्टर पोर्टल. वॉट यू नीड टू डू के मैं एट द एंड ऑफ द प्रेजेंटेशन, ये प्रेजेंटेशन मैं ऑर्गेनाइजर्स को दे दूंगा, तो जो फीडबैक फॉर्म भरेंगे हम उनको प्रेजेंटेशन दे देंगे, तो उसके बाद यू कैन डायरेक्टली जस्ट गो फ्रॉम देम. करना क्या होता है, अगर आपको तब भी कुछ नहीं मिलता तो आप क्या करें, गूगल करें, गूगल पे यूनिवर्सिटीज़ सर्च करें, टॉप 10 यूनिवर्सिटीज़ इन जर्मनी, टॉप 10 पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ इन जर्मनी, और फिर जाएं उनके प्रोग्राम्स में जाएं, थोड़ी सर्चिंग करें, आपको कौन कौन से प्रोग्राम्स पसंद आ रहे हैं उनको लिस्ट डाउन करें. और एक चीज़ मैं बस कहूँगा, वाइल ऑल डूइंग ऑल दिस रिसर्च, चेक फॉर द यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स. ये somehow matter करती भी है, somehow matter नहीं भी करती, लेकिन फ़ायदा ये होता है कि इन द एंड आप सेटिस्फाइड होते हैं. और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी चेक करें, अगर आप किसी सिटी में जा रहे हैं, जो सी यूनिवर्सिटी आप चूज़ करते हैं उस वो सिटी से चेक करें, उस सिटी को गूगल करें और गूगल पे सिर्फ लिखें फॉर एग्ज़ाम्पल जॉब अपॉर्चुनिटीज़ इन म्यूनिख, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ इन बर्लिन एंड एनी अदर थिंग, बहुत सारी जो सिटीज़ हैं, तो ये चीज़ आप चेक करें. इसके बाद जब ये चीज़ हो जाए तो लेट्स स्टार्ट अगेन. क्या करना है, मैंने आप लोगों के लिए स्क्रीनशॉट लेके रखा है, मैंने लिंक प्रोवाइड किया है, डार्ट की आप वेबसाइट पे जाएंगे, डार्ट की वेबसाइट पे आप देखेंगे कि सॉरी डार्ट की वेबसाइट पे आप देखेंगे फ्रॉम द वेरी स्टार्ट आपको ये चीज़ दिख रही होगी कि आप अपना प्रोग्राम चूज़ करें, तो आप कोर्स टाइप चूज़ करें, कोर्स टाइप इट कैन बी इंजीनियरिंग, सॉरी इट कैन बी बैचलर्स मास्टर्स, जिस कोर्स के लिए आप अप्लाई करें, लैंग्वेज चूज़ करें. अगर आप जर्मन लैंग्वेज में प्रोफिशिएंट नहीं हैं तो आई वुड से कि आप सिर्फ इंग्लिश कोर्सेज देखें, ताकि आपकी जितनी भी स्टडीज़ हैं, आपका जो कोर्स मटेरियल है, सब इंग्लिश में होगा. अपार्ट फ्रॉम दैट, इस फील्ड ऑफ स्टडी को अभी ब्लैंक छोड़ देगा और आगे बढ़ जाएगा, ताकि आपके पास मैक्सिमम कोर्सेज हैं और उसमें आपको लिस्ट डाउन करने के लिए आसानी हो. एक चीज़ और मैं बस ये कहना चाहता हूँ यहाँ पे, इस चीज़ को जहन में रखिएगा कि इस वेबसाइट पे सारे कोर्सेज नहीं होते, तो फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग आप यहाँ से भी एक लिस्ट बनाएं. इसके अलावा आप यूनिवर्सिटीज़ को भी स्पेसिफिकली सर्च करें और उनके प्रोग्राम्स में जाएँ और चेक करें, तो इस चीज़ को भी जहन में रखें. अच्छा, लेट्स से कि मैंने ये सब करा, आगे बढ़ा और मैंने आई एम डूइंग माय मास्टर्स ऑफ साइंस इन पावर इंजीनियरिंग, तो मैंने पावर इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग सर्च किया, उसमें मैंने चीज़ें सर्च करी और मुझे यूनिवर्सिटी पसंद आई और ये प्रोग्राम पसंद आया, उसमें मैंने क्लिक किया. तो डार्ट वेबसाइट हमें क्या फ़ायदे देती है, ये हमें ओवरव्यू बताती है कि डिग्री है, उसकी लैंग्वेज क्या है, कोर्सेज बताती है इंग्लिश में है यानी, ड्यूरेशन बताती है, बिगनिंग कब होगी, एप्लीकेशन डेडलाइन जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग है कि हमें पता होना चाहिए कि हमें एप्लीकेशन कब अप्लाई करना है, ताकि हम उसके हिसाब से अपने डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट करके सबमिट करें. और नीचे फ़ीस भी बताती है, तो जैसे आप देख रहे हैं ट्यूशन फ़ीस जो है वो नया है. इसके अलावा यहाँ कुछ चीज़ें हैं, इनका मैंने स्क्रीनशॉट नहीं लिया, ये आप लोग खुद देख लेगा, कोर्स की डिटेल बताती है कि क्या चीज़ें पढ़ेंगे, कॉस्ट, फंडिंग, स्कॉलरशिप्स के बारे में भी कुछ ऑप्शंस होते हैं, या कुछ किस तरह आप अपनी फाइनेंस कर सकते हैं स्टडीज़ को, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं आपके पास, और रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं. रजिस्ट्रेशन लिंक गिवन होता है कि जिस पे आप जाएंगे, अपना पोर्टल बनाएंगे, अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे, मीनवाइल आप एप्लीकेशन एडमिशन के लिए अप्लाई कर लेंगे एंड सर्विसेज. तो व्हाट यू नीड टू डू, सबसे पहले आपने क्या करना है, इन वेबसाइट्स पे जाना है, इन वेबसाइट से अपने प्रोग्राम्स को चूज़ करना है, और आपने एक एक्सेल फाइल बनानी. ये एक्सेल फाइल मेरे एक सीनियर हैं, मिस्टर जुनैद आलम, आई बिलीव वो अभी देख रहे होंगे, उन्होंने मुझे ये भेजी थी और उन्होंने ही मुझे सिखाया था कि इस तरह चीज़ों को कंबाइन करके रखना चाहिए, ताकि एट द टाइम ऑफ अप्लाइंग आपको पता हो कि आपको कहाँ अप्लाई करना है, कब अप्लाई करना है, आप बिल्कुल वेग ना बैठे होंगे
बस अप्लाई करना है, कर देंगे कर देंगे कर देंगे. यू नीड टू बी वेरी डॉक्यूमेंटेड और वेरी स्पेसिफिक. तो मैं इसको जल्दी जल्दी चलता हूँ. व्हाट यू नीड टू डू, आप जो अपनी एक्सेल फाइल बनाएंगे उसमें यूनिवर्सिटी का नाम लिखें, जिस प्रोग्राम में अप्लाई कर रहे हैं प्रोग्राम का नाम लिखें. आई वुड सजेस्ट कि इंग्लिश में ही होना चाहिए. ड्यूरेशन भी लिख लें, कहाँ कब से स्टार्ट होते हैं उसके एडमिशन, समर से स्टार्ट होते हैं विंटर से होते हैं. डेडलाइन डेट लिखें, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है. यू नीड टू लर्न दिस कि आपको पता होना चाहिए कि क्या डेडलाइन है, उससे पहले आपको लाजमी अप्लाई करना है. एप्लीकेशन प्रोसेस है. अच्छा, यहाँ आप चीज़ देख रहे होंगे यूनी असिस्ट ऑनलाइन पोस्ट, यूनी असिस्ट ऑनलाइन. तो ऑनलाइन तो ये होगा जो आपको वेबसाइट के लिंक्स गिवन है, उन लिंक्स में आप जाएंगे, अपना पोर्टल बनाएंगे, अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन डालेंगे, आपका लिंक बन जाएगा, आप अपने डॉक्यूमेंट्स उसमें अपलोड करेंगे और देन यू अप्लाई फॉर इट. लेकिन एक और चीज़ है जिसका नाम है यूनी असिस्ट. इसको हम अभी आगे जाके डिस्कस करेंगे कि यूनी असिस्ट क्या है और किस तरह इस पर आगे बढ़ सकते हैं. ओके, सो लेट्स सी. ये मेरी यूनिवर्सिटी है, उसका स्क्रीनशॉट है. मैं आया, मैंने अपना पोर्टल बनाया. नाउ यू कैन सी क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं मुझे अप्लाई करने के लिए. सो नंबर वन इज़ एप्लीकेशन फॉर एडमिशन. एप्लीकेशन फॉर एडमिशन आपने अप्लाई किया, जो बेसिक इन्फॉर्मेशन डाली होगी उसको आपको साइन करके यहाँ अपलोड करना होता है. रिज्यूमे, रिज्यूमे का फॉर्मेट मैं आपको बताऊंगा यूरोप में क्या चलता है. सम ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ नीड्स एन एसे, आपको एसे लिखना होता है अराउंड 800 वर्ड्स टू 2000 वर्ड्स, डिपेंड करता है हर प्रोग्राम पे, हर यूनिवर्सिटी पे. आइल्स, सम ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ वांट्स आइल्स, सम ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ डोंट वांट आइल्स, इसके बारे में मैं आपको आगे चल के बताऊँगा. लेटर ऑफ मोटिवेशन, लेटर ऑफ मोटिवेशन भी मैं आपको आगे चल के बताऊंगा कि लेटर ऑफ मोटिवेशन होता क्या है, आपको लिखना क्या है. सब्जेक्ट एंड ग्रेड ट्रांसक्रिप्ट. इफ यू आर अप्लाइंग फ्रॉम पाकिस्तान, स्पेसिफिकली फ्रॉम कराची, तो मैं ये कहूँगा आपको अपने मेट्रिकुलेशन या ओ लेवल्स के भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं, इंटर या ए लेवल्स के भी करने होते हैं, और बैचलर्स अगर आप मास्टर्स के लिए अप्लाई करें तो बैचलर्स की डिग्री ट्रांसक्रिप्ट दोनों अपलोड करनी होती है. एक चीज़ मैं क्लैरिफाई कर दूँ, बहुत सारे स्टूडेंट्स भी इसमें सवाल पूछते हैं कि अभी हम बैचलर्स कर रहे हैं, सिक्स सेमेस्टर में हैं, सिक्स सेमेस्टर हमारा कंप्लीट हो चुका है, तो हम अभी अप्लाई कर सकते हैं, हमारा अभी एक साल है. तो अगर आपका सिक्स सेमेस्टर ख़त्म हो गया है और आपने सिक्स सेमेस्टर पास कर लिया, आपके पास ट्रांसक्रिप्ट है उसकी, सेवन सेमेस्टर में आप अपने, तो यू कैन अप्लाई, आप अप्लाई कर सकते हैं. क्योंकि ये जो डॉक्यूमेंटेशन है इट विल टेक अराउंड 1 ईयर, तो एक साल लगता है इस पूरे प्रोसीजर में फ्रॉम अप्लाइंग अराउंड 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 आई कांट से टोटली एक साल लगता है, लेकिन 6 to 8 months लगते हैं, लेकिन विद इन दैट टाइम आपका हो जाता है. जो बैचलर्स है, आप ये चीज़ देख लें कि बैचलर्स कब मेरा एंड हो रहा है और मेरी जो मास्टर्स की क्लासेस हैं वो कब स्टार्ट हो रही हैं. तो अगर बैचलर्स आपका पहले एंड हो रहा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप सिक्स सेवन सेमेस्टर में हैं और आप सिक्स सेमेस्टर की ट्रांसक्रिप्ट भी दिखा सकते हैं. ये बहुत सवाल पूछा जाता है. ओके, सो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस ऑफ कंप्लीटेड वोकेशनल ट्रेनिंग कोर्स, अगर आपने कोई ऑनलाइन सर्टिफिकेशन करी है या इसके अलावा कोई आपने सॉफ्टवेयर सीखे हैं तो आप वो चीज़ अपलोड करेंगे यहाँ पे, तो इसकी अहमियत है. वन मोर थिंग, एविडेंस ऑफ नॉन स्कूल एक्टिविटीज़, अगर आपने कहीं वॉलेंटियर करा है किसी ऑर्गेनाइजेशन में, किसी टेक्निकल ऑर्गेनाइजेशन में, या कहीं भी आपने कुछ भी वॉलेंटियर वर्क किया है तो उसको भी आप अपलोड करते हैं, तो आप ये चीज़ देख लेंगे. इस चीज़ की बहुत इंपॉर्टेंस है जो हमें लोग कहते हैं नहीं होती. अच्छा, ये दूसरे प्रोग्राम के लिए भी मैंने इसका भी स्क्रीनशॉट लेके रखा था. यू कैन सी सेम है, पासपोर्ट की तस्वीर आपको अपलोड करनी है, पासपोर्ट बनवा लें अपने. आइल्स, लेटर ऑफ मोटिवेशन, वीपीडी, आई डिस्कस व्हाट इज एक्चुअली वीपीडी. बहुत सारे स्टूडेंट्स ये भी सवाल पूछते हैं कि वीपीडी क्या है, तो आसान लफ्जों में बस ये मैं बता दूँ, वीपीडी इज़ योर कन्वर्जन फ्रॉम जर्मन ग्रेड्स, सॉरी फ्रॉम योर लोकल नेशनल ग्रेड्स टू जर्मन ग्रेड्स. फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम कराची या पाकिस्तान की बात करें तो हमारे जो मैक्सिमम जीपी होती है वो 4 होती है, मिनिमम 2 होती है और 1.7 होती है, उसके नीचे फेल होते हैं. लेकिन जर्मनी में इसका उलट होता है. जर्मनी में 1 जो है वो बेस्ट कहलाती है और 4 जो है वो वर्स्ट कहलाती है, 4 के बाद फेल हो जाते हैं. तो हमें यूनिवर्सिटी को अपने जो बैचलर्स के ग्रेड्स हैं उनको कन्वर्ट करके देना होता है कि ताकि जो हमारी यूनिवर्सिटी है जिसमें हम अप्लाई करें उसको आसानी हो. तो वीपीडी सिर्फ ये रहे, याद रखना है हम इसको यूनिवर्सिटीज के थ्रू अप्लाई करते हैं, और वीपीडी सिर्फ एक डॉक्यूमेंट है जो आपके ग्रेड्स को जर्मन ग्रेड में कन्वर्ट करके दे देता है.
there is nothing complex in it. Okay, now what is UniAssist? मैंने इसका लिंक भी दे दिया है जो आपके साथ शेयर कर देंगे. इसके आगे मैं स्क्रीनशॉट भी है. VPT जैसे मैंने बताया, इट्स जस्ट योर ग्रेड कन्वर्जन टू जर्मन ग्रेड. अच्छा, ये जो UniAssist है, ये एक इदारा है जर्मनी का. ये हमारे दो काम करता है. एक तो ये हमें VPT बना के देता है, दूसरा काम ये करता है, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ UniAssist के साथ लिंक होती हैं, तो वो ये नहीं कहती कि आप हमारी ये वेबसाइट पे ऑनलाइन पोर्टल बनाएं, और ऑनलाइन पोर्टल बना के उस पर आप अप्लाई करें. लेकिन बहुत सारी यूनिवर्सिटी कहती हैं कि आप ऑनलाइन पोर्टल नहीं बनाएं, आप सिर्फ UniAssist के थ्रू अप्लाई करें. तो UniAssist भी वही करती है, आप UniAssist पे अपना पोर्टल बनाते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करते हैं, और कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको जर्मनी भी भेजने होते हैं UniAssist को, तो आप वो डॉक्यूमेंट्स UniAssist भेजते हैं, और फिर आपका एडमिशन क्राइटेरिया आगे बढ़ता है. अच्छा, इसकी जो कॉस्ट है, अगर आप पहली दफ़ा अप्लाई कर रहे हैं तो इट्स 75 यूरोस. अगर हम पाकिस्तानी रुपीस की बात करें तो ये अराउंड 15,000 बनते हैं. अगर आपने किसी एक यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर दिया, उसके बाद किसी दूसरी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करते हैं तो 30 यूरोस एंड सो ऑन, 30 30 30. अगर आप 4-5 यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई करें तो 30 30 आपको नेक्स्ट टाइम से देने होते हैं. अगर आप VPT बनाते हैं तो VPT बनाने का जो ड्यूरेशन है वो 1 से 2 महीना होता है. तो इस चीज़ को जहन में रखें, अक्सर जो डेडलाइन होती है उसके 2 महीने पहले आप VPT के लिए अप्लाई कर दें. आप VPT के लिए अप्लाई अपनी 6 सेमेस्टर की मार्कशीट पे भी कर सकते हैं. मैं रिपीट कर रहा हूँ, डॉक्यूमेंट्स हमें क्या क्या डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स भेजने होते हैं, उसकी मैंने एक छोटी सी लिस्ट बना दी है. सारे एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स जो मैंने अभी प्रीवियसली डिस्कस किए, अगर आपने इंटर्नशिप करी है इंटर्नशिप डाल दें, पासपोर्ट, लैंग्वेज सर्टिफिकेट, अगर आपने IELTS दिया है, GMAT दिया है, एनीथिंग जो भी आपने दिया है तो आप वो भी कर सकते हैं यहाँ पे. अगर आप VPT के अलावा अप्लाई किसी यूनिवर्सिटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो इस वेबसाइट पे हर चीज़ गिवन होती है. अपार्ट फ्रॉम दीज डॉक्यूमेंट्स हमें LOM चाहिए होता है, LOR चाहिए होता है, रिज्यूमे चाहिए होती है, और अदर डॉक्यूमेंट्स जो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे लिखे हों. एक लास्ट चीज, नोटराइजेशन. ये सारे डॉक्यूमेंट्स मैं अभी डिस्कस करूँगा आगे. नोटराइजेशन, नोटराइजेशन क्या होती है? नोटराइजेशन मैं इसी वर्ड से मैंने सब लिखा है कि 3-4 स्टैम्प्स लगते हैं, गोल्डन स्टैम्प होता है, एक रेक्टेंगुलर स्टैम्प होता है. कौन लगा के देता है? बहुत सारी लॉ एजेंसीज होती हैं विद इन योर सिटी जो कि लॉ का काम करती हैं, लॉयर्स या उनके अलावा दूसरे लोग जो सिर्फ आपके लीगल डॉक्यूमेंट्स बनाते हैं. आप उनके पास जाएं और अराउंड आई थिंक अगर मैं पाकिस्तानी रुपीस की बात करूँ तो 15 से 20 रुपए लेते हैं, और वो एक अच्छा, आपको क्या करना है, आपको अगर आप नोटराइजेशन कराने जाते हैं 2-3 सेट्स की नोटराइजेशन कराएगा. एक आपको UniAssist भेजने होते हैं, एक आपको यूनिवर्सिटी भेजने होते हैं, और एक अगर आपको बाद में काम आए तो एक स्टैम्प के जो है कॉपी पे आपकी तकरीबन 15 से 20 रुपए लेते हैं. नॉट एग्जैक्टली, हर जगह के अलग अलग रेट्स होंगे. तो आपको नोटराइज करवाना है सारे एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स, उनकी कॉपी, नॉट ओरिजिनल कॉपी. नोटराइजेशन इज बेसिकली अ सर्टिफिकेशन कि उस बंदे ने आपकी ओरिजिनल चीज़ देख ली है, तो उस बंदे ने इस चीज़ को अप्रूव कर दिया कि ओरिजिनल उसने देखा है, और कॉपी आप भेज रहे हैं यूनिवर्सिटी, तो यू हैव द ओरिजिनल थिंग ऑफ दिस. अच्छा, अगर हम UniAssist की वेबसाइट देखें तो UniAssist की वेबसाइट सिंपल है. जो मैंने आपको लिंक शेयर किया इस पर आप जाएंगे. देर आर 6 स्टेप्स फॉर दिस. पहले आप इनको इन्फॉर्म करेंगे एडवांस में, अपनी एप्लीकेशन को प्लान करेंगे, डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करेंगे, ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, कॉस्ट पे करेंगे, सबमिट और ट्रैक कर देंगे. कुछ डेडलाइंस हैं जो यहाँ इन्होंने शेयर करी हैं, क्या अगर आपको अपनी एप्लीकेशन प्रिपेयर करनी है तो डेडलाइन भी, सारी चीज़ें, स्टैंडर्ड प्रोसीजर भी बताते हैं. VPD के बारे में भी हर चीज़ पता चलेगी. ईच एंड एवरीथिंग इज प्रेजेंट ऑन द वेबसाइट. यू जस्ट नीड टू गो एंड विजिट द वेबसाइट. You don't need to go here and there and ask people on Facebook, what do I need to do now? What do I need to do now? What do I need to do now? There is each and everything is present on the website. So be specific. UniAssist, I hope sabko samajh aa gaya hoga. So I'm going afterwards. How do you need to make your CV or resume if you are applying for admission, for application? It must be in tabular form. What is tabular form? You need to have dates on one side and the content on the another side.
यू नीड टू हैव डेट्स ऑफ ईच एंड एवरीथिंग. अगर आपने कोई ऑनलाइन कोर्स किया है, कुछ कोई काम भी किया है, तो आपकी डेट्स लाजमी लिखी होनी चाहिए. और एक चीज़ लोग लाजमी देखते हैं कि आप लोग किसी भी चीज़ में फारिग, किसी भी ड्यूरेशन में आप लोग फारिग ना रहना. तो अगर आप किसी ड्यूरेशन में फारिग थे, तो कोई ऑनलाइन कोर्सेज डाल दें, कोई प्रोजेक्ट डाल दें, कुछ भी डाल दें, लेकिन ईच एंड एवरी थिंग आपकी सी वी पूरी भरी होनी चाहिए. इसके अलावा सी वी का जो कॉन्टेंट है, बेसिक कॉन्टेंट है, इसमें आप क्या क्या रखें, एजुकेशन, अगर आपका वर्क एक्सपीरियंस इंटर्नशिप, अगर आपकी कोई पब्लिकेशंस हैं, प्रोजेक्ट्स, अवार्ड्स, स्किल्स, वॉलंटियरिंग, लैंग्वेजेस, हॉबीज, कीवर्ड्स को जहन में रखें. जो कीवर्ड्स रिक्वायर्ड होते हैं वो आपकी सीवी में मौजूद होने चाहिए. दो लिंक्स मैंने शेयर करे हैं, बहुत अच्छे लिंक्स हैं. अगर आप अपनी सीवी इस फॉर्मेट टेबलर फॉर्म पे बनाना चाहते हैं, तो यू कैन गो एंड विजिट दीज लिंक्स. एक मैं एक यूरोपास की वेबसाइट है, उसका एक फॉर्मेट दिखा रहा हूँ कि इस तरह का फॉर्मेट होता है. यहाँ आपकी पिक्चर होती है, यहाँ आपकी बेसिक इंफॉर्मेशन होती है, अगर वर्क एक्सपीरियंस है. यू कैन सी यहाँ जो है डेट्स चलती रहेंगी, यहाँ आपका कंटेंट होगा. इन्होंने सब डिस्क्राइब किया है कि आपको क्या चीज़ कहाँ डालनी है. लेट्स मूव ऑन. गाइडलाइंस फॉर पर्सनल स्टेटमेंट. बहुत सारे बच्चे सवाल पूछते हैं, व्हाट इज़ पर्सनल स्टेटमेंट, लेटर ऑफ मोटिवेशन. तो बेसिकली एक ये सवाल होता है कि हम लेटर ऑफ मोटिवेशन कैसे लिखें. तो ये एक डॉक्यूमेंट था, उसका मैंने स्क्रीनशॉट लेके यहाँ डाला है. वो डॉक्यूमेंट भी मैं शेयर कर दूंगा. बेसिक चीज़ें बता देता हूँ. आपका जो लेटर ऑफ मोटिवेशन है वो या तो एक पेज का हो या दो पेज का हो. ये चीज़ जो है डिफाइंड होती है किसी भी आप यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर रहे हैं कि उसकी वर्डिंग्स कितनी होनी चाहिए. फॉर एग्जांपल 800 वर्ड्स होना चाहिए, नॉट मोर देन 2 पेजेस, 2A4 साइज पेजेस. तो जो आपको इंफॉर्मेशन गिवन होगी उसी हिसाब से आपको बनाना है. तो देर आर डिफरेंट थिंग्स आर गिवन बिफोर राइटिंग के आपको अपने आपसे क्वेश्चन पूछना है कि मैं इस यूनिवर्सिटी को क्यों चूज़ कर रहा हूँ, व्हाट आर माई करियर प्लान्स, व्हाट आउटसाइड इंटरेस्ट डू यू हैव. इन्होंने टिप्स बताई हैं, बीवेयर ऑफ, डोंट यूज सम एनालॉजीज, जस्ट लाइक आपको इधर हवाओं में बात नहीं करनी कि लाइफ लाइफ इज़ अ रोड एंड आई एम मूविंग ऑन इट, ब्ला ब्ला ब्ला. यू नीड टू बी वेरी स्पेसिफिक. अच्छा लेटर ऑफ मोटिवेशन वो होता है जिसमें आप अपने बारे में ज़्यादा चीज़ें बताएं, उसको आप रिलेट करें. बेसिक स्ट्रक्चर मैं बता देता हूँ. यस, बेसिक स्ट्रक्चर क्या है? इंट्रोडक्शन, बॉडी, कंक्लूजन. इंट्रोडक्शन में बेसिकली अगर आप कोई लेटर ऑफ मोटिवेशन इज़ लाइक योर स्टोरी जो आप बता रहे हैं सामने एडमिशन रिक्रूटर को कि वाई यू आर अप्लाइंग फॉर दिस. सो यू, आपका जो स्टार्ट है वो इतना अच्छा होना चाहिए कि जो इंटरेस्ट है वो कायम रहे एट द एंड. तो आपका जो लेटर ऑफ मोटिवेशन है वो स्टार्ट से एंड तक वो पढ़े. तो आपको स्टार्ट में ही कुछ इस तरह की बात करनी है कि वो बंदा जो है उसका इंटरेस्ट कायम हो जाए, फिर उसके बाद आपकी पूरा लेटर ऑफ मोटिवेशन पढ़े. उसके बाद बॉडी होती है और कंक्लूजन होती है. बॉडी में आपको अपना एकेडमिक बैकग्राउंड डिस्कस करना है, आपने क्या चीज़ पढ़ी, अगर आपका कोई वर्किंग एक्सपीरियंस है वो बताने, आपकी स्किल्स हैं, आपने कोई ऑनलाइन सर्टिफिकेशन करी है, कोई प्रोजेक्ट्स किया हुआ है, कोई पब्लिकेशन है आपकी, ये सारी चीज़ें आपको बॉडी में डिस्क्राइब करनी होती हैं. और एंड आप इस तरह करते हैं कि वाई यू चूज़ जर्मनी, वाई यू चूज़ दिस प्रोग्राम, वॉट आर योर फ्यूचर गोल्स. ये बेसिक बहुत अच्छा स्ट्रक्चर है. मैं इसकी डिटेल में नहीं जाऊँगा, लेकिन मैंने आपको ओवरऑल ओवरव्यू बता दिया कि क्या है, किस तरह करना है. मैं एट द एंड ऑफ द दिस वेबिनार अपना LOM और LOR शेयर कर दूंगा. आई नो इट्स नॉट दैट गुड, लेकिन आपको एक रेफरेंस मिल जाएगा. उस रेफरेंस पे आप आपको एक आसानी हो जाएगी कि आपको किस तरह लिखना है. तो मैं ऑर्गेनाइजर्स को अपना LOM, LOR दोनों दे दूंगा, उसके बाद फिर वो आपसे शेयर कर देंगे जो जो फीडबैक फॉर्म फिल करेंगे. देर आर अदर थिंग्स, लेकिन आई एम रनिंग आउट ऑफ माई टाइम. ओके, व्हाट इज लेटर ऑफ रिकमेंडेशन? Okay. Sam, sorry for interrupting. Our next guest speaker is here. That's okay. Miss Kay Hersey. So you could continue from here. Definitely, you could finish it off. I would just like to tell you that she is here. So we would like to introduce you after you have finished. So please, a general request that of that.
Okay, thank you. Welcome, Kay. Kay will discuss the second part of our presentation, if you got the admission, and now if you're Germany. So what is the next step if you're in Germany? So let me continue and let me move forward quickly. I was discussing what is letter of recommendation. Basically, letter of recommendation is a teacher or any other professional person is recommending you the admission of yours to specific university. अगर मैं आसान लफ्ज़ों में इसको बताऊँ कि कोई आपके टीचर हैं या कोई प्रोफेशनल बंदा, अगर आपने किसी के साथ काम किया है, वो ये लेटर लिखता है और उस लेटर को वो लेटर आपकी यूनिवर्सिटी को सेंड करता है कि वाई यू आर एलिजिबल फॉर दिस प्रोग्राम. तो बहुत सारे जो प्रोफेसर्स हैं वो यही करते हैं, वो बोलते हैं स्टूडेंट्स को कि आप खुद लिखें और आप हमें भेज दें और हम उसको साइन करके भेज देंगे. तो इसका भी बेसिक कंटेंट ये होता है. उसको आपको फिर एज अ प्रोफेसर बन के सोचना होता है उस प्रोफेसर के साथ, अगर आपने कोई स्पेसिफिक प्रोजेक्ट किया. अच्छा, आपको प्रोफेसर कौन सा चूज़ करना है? अगर आपने किसी प्रोजेक्ट किसी प्रोफेसर के साथ कोई प्रोजेक्ट किया हो, अगर आपने कोई वॉलंटियर वर्क किया हो, कोई ऐसा प्रोफेसर ढूंढें जो जिस फील्ड में आप अप्लाई कर रहे हैं उसने आपको वो कोर्स पढ़ाया हो. फॉर एग्जाम्पल, आई एम डूइंग माई मास्टर्स इन पावर इंजीनियरिंग, सो आई चूज द प्रोफेसर जिनके साथ मैंने अपना फाइनल ईयर थीसिस किया था. और एक मैंने प्रोफेसर चूज़ किया था जिनके साथ मैंने वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन में काम किया था, तो उन्होंने मेरी उन स्किल्स को बताया था कि मेरा स्किल सेट क्या है. और दूसरे प्रोफेसर ने मेरी टेक्निकलिटीज़ को बताया था कि कितना हाउ साउंड आई एम इन टेक्निकल स्किल्स. तो उनको आपको चूज़ करना पड़ता है. सेम प्रोसीजर है, प्रोफेसर स्टार्ट करते हैं, बताते हैं कि मैं फर्स्ट पैराग्राफ में बताते हैं मैं इसको इन इन चीज़ों में जानता हूँ, कंटेंट लिखते हैं, इसने मेरे साथ ये प्रोजेक्ट किया था, और क्लोजिंग होती है. आई डिस्कस इट, आई सेंड माई लेटर ऑफ रिकमेंडेशन टू योर सेल्फ टू. कुछ क्वेश्चन हैं जो आपको जहन में रखने पड़ते हैं, जो आपको अपने प्रोफेसर को भेजने पड़ते हैं. अगर वो लिख रहे हैं, आपको अपनी सीवी भेजनी होती है, अपनी एकेडमिक अचीवमेंट्स भेजनी होती हैं, एक्स्ट्रा करिकुलर वॉलंटियर एक्टिविटीज़ जो करी होती हैं वो आपको बतानी होती हैं, और ये लाजमी बताना होता है कि आपको किस डेट पे ये लेटर सबमिट करना है. ओके, अदर डॉक्यूमेंट जो रिक्वायर्ड होते हैं, आईएलटीएस, सीमैट, जीआरई, जर्मन लैंग्वेज. आईएलटीएस जो है मेरी यूनिवर्सिटी में लिखा हुआ है, रिक्वायर्ड है, लेकिन अगर आप अपनी यूनिवर्सिटी से जहाँ से आपने बैचलर्स किया है, आप एक सर्टिफिकेट होता है इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट, अगर आप वो सर्टिफिकेट निकलवा लें और आप मेरी यूनिवर्सिटी में उसके थ्रू आप अप्लाई करें तो आपका एडमिशन हो जाता है. आईएलटीएस का एडमिशन क्राइटेरिया में कोई रोल नहीं होता. इवन इफ़ यू इंटेंड टू अप्लाई फॉर अ वीज़ा, तो आप वीज़ा पे भी आप इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं, आपका वीज़ा लग जाता है. बहुत सारे स्टूडेंट्स का लग जाता है, तो उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है. आईएलटीएस ज़रूरी है. अगर आपकी इंग्लिश अच्छी नहीं है तो आपको आईएलटीएस देना होगा. अगर आप अच्छी बेहतर इंग्लिश बोल लेते हैं या सही इंग्लिश बोल लेते हैं तो अगर आप यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कर रहे हैं, इसका आसान हल ये है कि आप इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट बनवाएं और जिस भी आप प्रोग्राम में अप्लाई करें उसके प्रोग्राम मैनेजर को मेल करें, आई हैव दिस डॉक्यूमेंट एंड आई वांट टू अप्लाई इन प्लेस ऑफ आईएलटीएस, सो विल दिस वर्क. प्रोग्राम मैनेजर आपको बता देगी यस इट कैन वर्क और नॉट. इफ इट डजेंट वर्क तो फिर आपको आईएलटीएस देना होगा. जीमैट जो है, जीमैट अगर आप मैनेजमेंट के कोर्सेज में अप्लाई कर रहे हैं तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगा कि आप जीमैट दे दें. अगर आपकी सीजीपी अच्छी नहीं है, अगर आपकी सीजीपी अच्छी है तो जीमैट के बगैर भी एडमिशन हो जाता है. जीमैट में जो आपको स्कोर चाहिए होता है 600 चाहिए होता है, आईएलटीएस में 6 पॉइंट चाहिए होते हैं. जीआरई बहुत से कम कोर्सेज में रिक्वायर्ड होता है. जीआरई इज क्वाइट डिफिकल्ट, लेकिन अगर आप जीआरई दे रहे हैं, किसी अच्छे प्रोग्राम में अप्लाई कर रहे हैं, तो यू नीड टू हैव 300 स्कोर. और अगर आप किसी कोर्स में अप्लाई कर रहे हैं और वो जर्मन लैंग्वेज में कोर्स है, वो हाइब्रिड कोर्स है, तो यू नीड टू बी A2 सर्टिफाइड बिफोर अप्लाइंग फॉर एडमिशन. तो इस चीज़ को जहन में रखें कि आपके पास फिर जर्मन लैंग्वेज का A2 लेवल होना चाहिए. अगर आपका कोर्स सिर्फ इंग्लिश में है तो यू डोंट नीड जर्मन लैंग्वेज, यू डोंट नीड जीआरई, यू डोंट नीड जीमैट, यू डोंट नीड आईएलटीएस, you don't need anything, lekin it's for some specific university, so you need to work on this. Kisi bhi aap universities mein apply karein. Okay, so now you have gathered all the documents and now you want to check if you will get admission or not. So CGPA, jaise maine pehle bataya tha, German grade jo hai, agar aapka 1 se 1.3 ke darmiyan banta hai, for example agar aapki CGPA 4 ya 3.7 hai Pakistan ke hisab se, to you will get admission in maximum universities like
95% और 90-85% मैक्सिमम कोर्सेज में आपका एडमिशन हो सकता है अगर आपकी ये एक्सेलेंट जीपीए कहलाती है। अगर आपकी सीजीपीए जर्मन ग्रेड 1.5 से 2.0 है तो इट्स गुड, अगर 2 से 2.5 है तो सेटिस्फैक्ट्री, आपका कुछ यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन होगा, ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ में नहीं होगा, लेकिन 2.5 से अगर आप नीचे आ जाते हैं तो कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं। तो ये एक पार्ट है जो आपके एडमिशन क्राइटेरिया में है। लेकिन फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपकी जीपीए कम है और आप इस चीज़ को ओवरकम करना चाहते हैं तो आप किस तरह करते हैं? बहुत सारे स्टूडेंट्स यही पूछते हैं कि हमारी जीपीए कम है, व्हाट शुड वी डू नाउ? यू नीड टू हैव वर्क एक्सपीरियंस इन दिस पर्टिकुलर फील्ड। फॉर एग्जांपल इफ यू आर अप्लाइंग फॉर पावर इंजीनियरिंग, सो यू नीड टू हैव योर वर्क एक्सपीरियंस इन पावर इंजीनियरिंग। यू नीड टू हैव पब्लिकेशंस और प्रोजेक्ट्स और ऑनलाइन सर्टिफिकेशंस इन स्पेसिफिक कोर्सेज और एनी अदर एग्जाम, जस्ट लाइक आई टोल्ड यू GMAT इफ़ यू आर अप्लाइंग फॉर मैनेजमेंट प्रोग्राम्स। तो अगर आपकी जी पी ए कम है तो आप इन फैक्टर्स को सोचेंगे और इन फैक्टर से अपनी जो एडमिशन क्राइटेरिया है, अपने एडमिशन होने के जो चांसेस हैं उनको आप और मजबूत करेंगे। अच्छा, एडमिशन क्राइटेरिया ये चीज़ भी हर यूनिवर्सिटी में लिखी होती है, हर यूनिवर्सिटी जिस भी आप प्रोग्राम में अप्लाई करें कि किस तरह आपकी स्कोरिंग होगी और कौन सी चीज़ है कि आपको कौन से पॉइंट्स हैं जिनकी वजह से आपको मार्क्स मिलेंगे। सो मैं अपने प्रोग्राम को डिस्कस कर रहा हूँ, जिस प्रोग्राम में मैंने अप्लाई किया था मेरी यूनिवर्सिटी का है। आप जिस भी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करें, जस्ट लाइक असेसमेंट प्रोसेस और एप्लीकेशन क्राइटेरिया, तो हर यूनिवर्सिटी हर प्रोग्राम का आपको ये चीज़ मिल जाती है। तो ओवरऑल अगर आपकी बैचलर, सिर्फ आपकी बैचलर डिग्री है तो आपको 25 पॉइंट्स मिल जाते हैं। अगर आपने ये कोर्सेज पढ़े हुए हैं, मैथमेटिक्स, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, जो कि पावर इंजीनियरिंग से रिलेटेड हैं आपकी बैचलर डिग्री में, तो आपको इतने पॉइंट्स मिल जाते हैं। तो ये पॉइंट्स तो आपके पक्के होते हैं अगर आपने, आपकी जीपीए भी कम है। फिर उसके बाद आपको स्टेटमेंट ऑफ पर्पस या लेटर ऑफ मोटिवेशन लिखना होता है, उसके 20 मार्क्स होते हैं। और अगर आपका LOM अच्छा है तो आपको पूरे मार्क्स मिल जाते हैं, या डिपेंड करता है। ये LOR टू रेफरेंस ऑफ लेटर्स, इट्स टू 25 पॉइंट्स। तो ये जो पहली स्टेज बनती है, इट्स अ टोटल ऑफ 75 पॉइंट्स। और इसमें अगर आप इसको क्लियर कर लेते हैं, 75 मिनिमम पॉइंट्स ले लेते हैं, आई थिंक ये अराउंड 95 पॉइंट्स टोटल हैं। अगर इसमें से आपको 75 पॉइंट्स मिल गए, 75 पॉइंट से ज़्यादा मिल गए, तो आप सेकंड स्टेज के लिए क्वालिफाई कर देते हैं। अगर आपके 75 पॉइंट से कम बन रहे हैं तो आपका एडमिशन रिजेक्ट हो जाता है। ओके, अगर आपके 75 से 95 के दरमियान है नंबर, तो अब क्या चीज़ चेक करी जाएगी? आपका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू में बेसिक टेक्निकल सवाल पूछेंगे, उसके जो पॉइंट्स हैं वो 30 हैं। आपकी मोटिवेशन पूछेंगे कि वाई यू आर गोइंग टू जर्मनी, वाई दिस स्पेसिफिक प्रोग्राम, वाई TM और एनी अदर यूनिवर्सिटी यू आर अप्लाइंग फॉर। अगर आप अपनी मोटिवेशन उनको अच्छी शो कर दी, और इंग्लिश के इतने मार्क्स हैं, 10 पॉइंट्स। अगर आपने इंग्लिश नॉर्मल बोल रहे हैं, नॉट वेरी गुड, नॉट वेरी बैड, अगर आप जो चीज़ कह रहे हैं वो चीज़ उनको कन्वे हो रही है, तो आपको अच्छे मार्क्स मिल जाते हैं। सेकेंड स्टेज जो है वो इससे चेक होती है, और अगर इसके टोटल पॉइंट्स बनते हैं 55, अगर आपने 55 में से 45 पॉइंट्स गेन कर लिए, तो आपका एडमिशन हो जाता है। एक और एडमिशन क्राइटेरिया है, ये मास्टर्स मैनेजमेंट प्रोग्राम का है। इसमें भी यही है, अगर आपकी फर्स्ट डिग्री है, उसके कुछ टेक्निकल अपने सब्जेक्ट्स पढ़े हुए हैं, तो आपको 50 पॉइंट्स स्ट्रेट अवे मिल जाते हैं। अगर आपकी जीपीए अच्छी है, हेयर यहाँ देखें आपकी जीपीए काउंट हो रही है, अगर आपकी जीपीए 1 से 1.3 के दरमियान है, तो आपको 10 या 9 मार्क्स मिलेंगे। अगर 1.5 है तो 8 मार्क्स मिलेंगे, और इस तरह नीचे होते जाएंगे मार्क्स। अगर आपने पहले ही स्टेप में 61 पॉइंट से ज़्यादा ले लिए, तो आपका डायरेक्टली एडमिशन हो जाएगा। और अगर आपके 50 पॉइंट से कम बनते हैं, तो आपको रिजेक्शन मिल जाती है। अगर आपने 50 और 61 पॉइंट्स के दरमियान लाई किया, तो आप सेकेंड स्टेज में जाते हैं, जिसमें हमारी जीपीए भी असेस होती है, उसके अलावा एक ऐसे लिखने को देते हैं, वो ऐसे भी असेस होता है। अच्छा, वन मोर थिंग, यहाँ आपके टोटल बन रहे हैं 50 + 10 = 60 पॉइंट्स। और अगर आपने GMAT दिया हुआ है, दीज आर नॉन मैंडेटरी। अगर आपने मैंडेटरी, इट्स नॉट मैंडेटरी इफ़ यू आर अप्लाइंग फॉर मैनेजमेंट प्रोग्राम, बट इफ़ यू हैव अ लेस CGPA, सो आई वुड हाईली रिकमेंड कि आप GMAT दें। व्हाट एक्चुअली हैपन कि आपको यहाँ 50 पॉइंट्स लाजमी मिल जाएंगे, लेकिन अगर आपको GPA आपकी कम है, फॉर एग्जाम्पल आपको 5 पॉइंट्स मिलते हैं या इवन 3 पॉइंट्स मिलते हैं, तो इट्स 50 + 10 = 53। और अगर आपने GMAT दिया हुआ है, तो इट विल सम 263, तो आपका डायरेक्टली एडमिशन हो जाएगा। तो GMAT का ये फ़ायदा है, अगर आप ना दें कोई मसला नहीं है, अगर आपकी GPA अच्छी है। अगर आपकी GPA अच्छी नहीं है, तो फिर आप GMAT दें।
for management programs. Okay, so this is the mostly asked question, scholarship opportunities. तो मैं कुछ मैंने सिर्फ बेसिक स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़ बता देता हूँ. इन पाकिस्तान स्पेसिफिकली देर इज़ एन ऑर्गेनाइजेशन नेम्ड एज हायर एजुकेशन कमीशन HEC. बहुत सारे स्टूडेंट्स जो बैचलर्स में हैं उनको बेसिकली पता नहीं होता कि HEC क्या है, तो आपको पता होना चाहिए. मैंने लिंक शेयर कर दिया है, अगर आपने बैचलर्स कर रहे हैं, अगर आपने बैचलर्स भी नहीं किया, अगर आप इंटरमीडिएट में भी हैं या ए लेवल्स कर रहे हैं, तब भी आप HEC में जाएँ, अपना पोर्टल बनाएँ और HEC की स्कॉलरशिप्स में जाएं. HEC बहुत सारी स्कॉलरशिप्स आपको हर साल भेजता रहता है, तो उस चीज़ को आपको जहन में रखना है कि आपको उससे फ़ायदा उठाना है. सेकंड जो है स्पेसिफिकली फॉर जर्मनी, HEC जो है पूरी दुनिया में आपको भेजता है फुली फंडेड स्कॉलरशिप्स. DART जो हैं ये भी फुली फंडेड होती हैं. DART से फ़ायदा ये होता है कि आप किसी भी जर्मन यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं और अगर आपको DART स्कॉलरशिप मिल गई है तो आपकी एजुकेशन भी फ्री है और आपके एक्सपेंसेस भी निकल जाते हैं. तो यू डोंट नीड टू वर्क फॉर वन ईयर. आपके एक्सपेंसेस भी DART स्कॉलरशिप से जो आपका अमाउंट मिल रहा होता है उससे पूरे हो रहते हैं. अनदर इज Erasmus Mundus. मैंने सबके लिंक्स आपको शेयर कर दिए. Erasmus Mundus इज अ काइंड ऑफ स्कॉलरशिप जो आपको यूरोप के डिफरेंट कंट्रीज में भेजती है और आपके जो मास्टर्स है वो डिवाइड होता है डिफरेंट कंट्रीज में. फॉर एग्जाम्पल, आप पहला साल बेल्जियम में कंप्लीट करेंगे, सेकंड ईयर आप फ्रांस में कंप्लीट करेंगे, तो डिग्री आपकी एक होती है लेकिन आप दो अलग यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे होते हैं. एक है द डॉयच लैंड स्टीपेंडियम. इसको ये जो वेब स्कॉलरशिप है ये आप हर यूनिवर्सिटी की स्पेसिफिक होती है. जस्ट लाइक फॉर माई यूनिवर्सिटी दे विल पे यू 300 euros पर मंथ. सो इसको आपको क्या करना है, आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट में जाएँ, उसको आप सर्च करें, उसमें आप उसके सर्च ऑप्शन में जाएं, स्कॉलरशिप्स लिखें और आपके पास सारी स्कॉलरशिप्स आ जाएंगी. आप उसमें थोड़ी सर्चिंग करें कि आप कौन सी स्कॉलरशिप में पूरा बैठ रहे हैं और फिर उसके हिसाब से अपने डॉक्यूमेंट्स गैदर करें और अप्लाई करें. उसके अलावा आप गूगल भी कर सकते हैं. ये कुछ हैं, कुछ माय कॉलीग का आई विल डिस्कस. अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर आपको इसमें भी कुछ समझ नहीं आता तो गूगल पे लिखें. गूगल पे भी आप ये चीज़ सर्च करें, स्पेसिफिकली स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज इन जर्मनी फॉर द ईयर यू अप्लाइंग फॉर द ईयर 2022-2023. जिस भी आप ईयर में अप्लाई करें तो आपको बहुत सारे आर्टिकल्स मिल जाएंगे जिसमें आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी. ईच एंड एवरी थिंग इज प्रेजेंट ऑन द इंटरनेट. ओके, अदर इन्फॉर्मेशन अबाउट स्कॉलरशिप. स्कॉलरशिप दो टाइप्स की होती हैं, नीड बेस्ड होती हैं, मेरिट बेस्ड होती हैं. ये चीज़ डेडलाइन आपको लाजमी जहन में रखना है कि डेडलाइन क्या है. यूजली ये होता है कि जो डेडलाइन है वो इन बिटवीन मार्च से जुलाई के दरमियान होती है. तो बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो अप्लाई लेट करते हैं, उनको पता ही नहीं होता. जस्ट लाइक मी, मुझे भी नहीं पता था. मुझे हर दफ़ा सेप्टेम्बर में ख्याल आता है कि मुझे स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना था लेकिन हर दफ़ा निकल जाती है. तो डेडलाइन हमेशा जहन में रखें. एक और जो एडवांटेज है, इफ़ यू आर अप्लाइंग टू जर्मनी, आपका जो अमाउंट है वो वेव्ड ऑफ हो जाता है फ्रॉम वीज़ा एप्लीकेशन. फॉर एग्जांपल, इन फॉर वीज़ा आपको ब्लॉक स्पेसिफिक ब्लॉक अमाउंट दिखाना पड़ता है. तो अगर आपको स्कॉलरशिप है तो जितनी आपको स्कॉलरशिप मिल रही होगी तो उतना अमाउंट जो आपका वेव्ड ऑफ हो जाएगा. ये मैं आगे जब मैं वीज़ा प्रोसीजर डिस्कस करूँगा तो इस चीज़ को मैं और डिस्कस करूँगा. डॉक्यूमेंट जो रिक्वायर्ड होते हैं वो ऑलमोस्ट सेम है जो एडमिशन के लिए रिक्वायर्ड हैं. कुछ अलग चीज़ें नहीं रिक्वायर्ड होंगी. अगर आप नीट बेस के लिए अप्लाई करें तो आपको थोड़ी फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स दिखाने पड़ेंगे कि वाई यू नीड दिस. लेकिन अगर आप मेरिट बेस पर अप्लाई करें तो आपको वही डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं जो हमने पहले डिस्कस करें. कुछ डिसएडवांटेजेस बता देता हूँ. HEC की जो स्कॉलरशिप, इसका डिसएडवांटेज ये है कि आपको अपनी स्टडीज़ कम्प्लीट करने के बाद लाजमी अपनी कंट्री को सर्व करना पड़ता है. For example, if you are applying from Pakistan, तो आपको लाजमी अपनी एजुकेशन कम्प्लीट करके पाकिस्तान आना होगा और 4 से 5 साल आपको सर्व करने होते हैं. DART का एक डिसएडवांटेज ये है कि अगर आप फॉरन अपने बैचलर्स के बाद अप्लाई कर रहे हैं तो आप डायरेक्टली अप्लाई नहीं कर सकते, आपको 2 साल का वर्क एक्सपीरियंस चाहिए होता है. और Erasmus Mundus का एक ड्रॉबैक ये है कि आपकी जो डिग्री है वो डिफरेंट कंट्रीज़ में होती है. तो जब आप ग्रेजुएट कर जाते हैं तो उसके बाद आपको जॉब्स में थोड़े मसले मसाइल होते हैं. ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बता दी और आई नो कि ये चीज़ आपको कोई नहीं बताएगा, तो आपके जहन में ये चीज़ होनी चाहिए बिफोर अप्लाइंग.
और अगर आपने किसी यूनिवर्सिटी में भी अप्लाई किया, आपका एडमिशन आ गया, तो फ़ौरन उस यूनिवर्सिटी में की वेबसाइट पर जाएं, स्कॉलरशिप्स चेक करें। बहुत सारी स्कॉलरशिप्स होती हैं जिसमें आपको कुछ पैसे मिल रहे होते हैं, तो जिस चीज़ के लिए भी आप एलिजिबल हैं, लाजमी अप्लाई करें और वो अमाउंट हासिल कर लें। दीज वर द ऑल द डॉक्यूमेंट्स विच आर रिक्वायर्ड फॉर अप्लाइंग फॉर एडमिशन। अगर आपने इन सारे डॉक्यूमेंट्स को सही तरह समझ लिया, अप्लाई कर दिया और आपका एडमिशन हो गया, कॉन्ग्रेचुलेशंस। और आई होप कि मैं किसी को बोर नहीं कर रहा। आई नो मैं बोले जा रहा हूँ, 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 लेकिन आई ट्राई कि मैं जल्दी जल्दी चीज़ें समझाऊँ और जल्दी जल्दी चीज़ें समझाऊँ और बोर ना करूँ। तो आई होप सब बोर नहीं हो रहे होंगे। ओके, द नेक्स्ट इज़ वीज़ा प्रोसीजर, जिसके लिए हम कंसल्टेंट्स को अप्लाई कर कंसल्टेंट्स हायर करते हैं कि हमारा वीज़ा लगवा दें, क्योंकि तो हम बहुत गलत करते हैं। हमें कंसल्टेंट्स की कोई ज़रूरत नहीं है। क्यों ज़रूरत नहीं है ये मैं आपको बता देता हूँ, आगे मैं डिस्कस कर लेता हूँ। आई होप कि चीज़ें आज तक समझ आ गई हैं, तो एक काइंडली मैसेज कर दें ओके या ऑल इज़ गुड एनीथिंग। You're definitely so informative, and we can just get it from by listening to it. Like, it's easy to understand, and advices are truthful. So it's an amazing, amazing going till now. Even I can understand who have no knowledge about Germany or these applications. Okay. One thing, बस यही है। I try to convey each and everything from basics. इन ईजी वर्ड्स, ताकि सबको समझ आए और सबको आइडिया हो कि ये चीज़ कोई मुश्किल काम नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसके पीछे कि आपको एक चीज़ करनी है। इट हार्डली टेक्स वन मंथ, और अगर आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स खुद लिखने हैं, आप एक वीक के अंदर भी सारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट कर सकते हैं। तो इट्स अप टू यू कि आप क्या करना चाहते हैं और कितनी जल्दी करना चाहते हैं, तो हर इंसान पे खुद डिपेंड करता है। ओके, लेट्स मूव टू वीज़ा प्रोसीजर। ओके, आई नो देर आर सम इंटरनेशनल स्टूडेंट्स फ्रॉम अदर कंट्रीज प्रेजेंट इन दिस वेबिनार एज वेल। आई एम टॉकिंग स्पेसिफिकली टू पाकिस्तान, बट ऑल अदर थिंग्स इफ़ यू आर फ्रॉम इंडिया, देयर आर सम अदर स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज फॉर इंडियन स्टूडेंट्स टू। वट यू नीड टू डू, यू जस्ट नीड टू विजिट द वेबसाइट ऑफ पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी एंड सर्च फॉर इट। यू विल हैव अ लॉट ऑफ ऑप्शन ओपन देयर। सो मोर और लेस द प्रोसीजर इज सेम, द वीज़ा प्रोसीजर। आई बिलीव द वीज़ा प्रोसीजर मस्ट बी द सेम, बिकॉज इन द एंड यू आर अप्लाइंग फॉर जर्मनी। सो लेट्स मूव टू द वीज़ा प्रोसीजर। लेट्स मूव टू द वीज़ा प्रोसीजर। आई जस्ट ट्राई टू डू इट एट एज क्विकली आई कैन। ओके, आई ऑल्सो मैंशन द लिंक हेयर, सो यू जस्ट नीड टू गो एंड विजिट दिस लिंक एंड यू हैव द डॉक्यूमेंट्स। मैंने स्क्रीन शॉट सिर्फ इसलिए रखे हैं ताकि आप सबको आइडिया हो कि एक्चुअली उसमें क्या प्रेजेंट है, आपको कुछ अलग से नई चीज़ ना देखने को पड़े। वीज़ा के लिए आपको क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं, मैं बहुत तेज़ी से जाता हूँ। आपको दो सेट्स प्रोवाइड करने होते हैं, ओरिजिनल कुछ नहीं चाहिए होता, सब फोटो कॉपी चाहिए होती हैं। एक एप्लीकेशन फॉर्म जो कि आप यहाँ से डाउनलोड करेंगे, और बहुत आसान सा फॉर्म होता है। बेसिक आपको इन्फॉर्मेशन देनी होती है कि आप किस टाइम से किस टाइम तक के लिए जाना चाह रहे हैं, बहुत बेसिक इन्फॉर्मेशन होती है, कुछ उसमें मुश्किल नहीं होता। आप उस फॉर्म को फिल करें, साइन करें। बायोमेट्रिक पिक्चर चाहिए होती है विद वाइट बैकग्राउंड, एंड उसका जो साइज़ होना चाहिए 35x45 mm होना चाहिए। अगर आपका एडमिशन आ गया तो लेटर ऑफ एडमिशन, आपको प्रूफ ऑफ सफिशिएंट फाइनेंशियल मींस ये शो करना होता है, दैट मींस ब्लॉक अकाउंट। ब्लॉक अकाउंट इज बेसिक, इट्स इन सिंपल वर्ड्स, ब्लॉक अकाउंट इज यू नीड टू शो दैट यू हैव 10,521 euros
इन योर अकाउंट, और इट्स बेसिकली ये जो पैसा है आपका, ये आपका एक साल का खर्चा है. आप जर्मनी आ गए, आपकी फीस फ्री है, लेकिन ये जो आपको पैसे हैं वो आपको 861 यूरोस करके मंथली मिलते रहेंगे. सो फॉर द होल ईयर, एक साल के अंदर अंदर आपको ये सारे पैसे वापसी मिल जाते हैं, और आपको एक साल आप इसको अपने एक्सपेंसेस में यूज़ करते रहते हैं. इट्स लाइक आपका लिविंग एक्सपेंस, आपका फूड एक्सपेंस, आपकी हेल्थ इंश्योरेंस आती है उसका एक्सपेंस, अगर आपके और एक्सपेंसेस हैं तो आप इसके थ्रू कवर अप कर लेते हैं. आपको इसके अलावा और पैसों की ज़रूरत नहीं होती. आपकी CV, वी ऑलरेडी डिस्कस, लेटर ऑफ मोटिवेशन मोर और लेस सेम होता है. आपके डॉक्यूमेंट्स आई होते हैं, जैसे मैंने डिस्कस किया, डिग्री, सर्टिफिकेट प्रीवियसली, इंटर, मैट्रिक लेवल्स, ओ लेवल्स. आपको लैंग्वेज स्किल्स शो करनी पड़ती है, ये चीज़ मैंने बताई. अगर आप जर्मन के लिए अप्लाई करें, जर्मन कोर्स के लिए, तो आपको A2 लेवल दिखाना पड़ेगा. अगर आप इंग्लिश कोर्स के लिए अप्लाई करें तो आपको IELTS दिखाना पड़ता है. लेकिन इसमें ये लाइन पढ़ें, आप क्या लिखिए, हाउ एवर सच प्रूफ्स आर नॉट नेसेसरी इफ द यूनिवर्सिटी यू आर एडमिटेड टू कन्फर्म इन इट्स लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस दैट योर लैंग्वेज स्किल्स हैज़ बीन प्रूव्ड सफिशिएंट. इट इज़ के आप जो है अपना इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट अटैच करेंगे, और उसी बेसिस पे आपका एडमिशन हुआ है, और वही चीज़ आप शो करते हैं कि इसी बेसिस पे मेरा एडमिशन हुआ है, तो ये सर्टिफिकेट भी आपका चल जाता है. इनकम प्रूफ, बैंक स्टेटमेंट, अगर आप इस्लामाबाद एम्बेसी से अप्लाई कर रहे हैं तो आपको ये चीज़ भी शो करनी पड़ती है. आपको अपने पासपोर्ट के Page 1 और 2 की कॉपी शो करनी पड़ती है. आपको हेल्थ इंश्योरेंस के बारे में दिखाना पड़ता है, इसको मैं आगे डिस्कस करता हूँ. और दीज आर ये बेसिकली बस कुछ डिक्लेरेशंस होती हैं कि आप कर देते हैं कि आपने जो भी डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करी हैं दे आर ओरिजिनल, तो आप साइन करके देते हैं. बेसिकली इसमें कोई मुश्किल चीज़ नहीं है. ओके, ब्लॉक अकाउंट इन जर्मनी, देर आर 3 कंपनीज जो ब्लॉक अकाउंट खोलती हैं, फिनतेबा, कोरिकल, एक्सपेक्ट्रियो. यूजली पाकिस्तानीज हैं फिनतेबा के थ्रू अप्लाई करते हैं, क्योंकि पाकिस्तान के थोड़े फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स इशूज़ हैं, तो फिनतेबा जो है वो अलाउ करता है पाकिस्तानियों को कि वो पैसे भेज सकें. उसके अलावा कोरिकल भी, एक्सपेक्ट्रियो भी है, ये मैंने लिंक शेयर कर दिया, आप इसमें जाके देख लें क्या क्या प्रोसीजर है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं. इसके अलावा आपको एक ट्रैवल इंश्योरेंस भी चाहिए होती है, वो जो है आपको यही कंपनी प्रोवाइड करके देती हैं. और इसके अलावा आपको हेल्थ इंश्योरेंस चाहिए होती है, जो मैं पहले डिस्कस कर रहा था. जर्मनी में 2 कंपनीज हैं, TK और DAK, ये 2 पब्लिक हेल्थ इंश्योरेंसेज हैं. पब्लिक हेल्थ इंश्योरेंस का फ़ायदा ये होता है कि इट कॉस्ट यू अराउंड 110 यूरोस पर मंथ, लेकिन फ़ायदा ये होता है खुदा ना खुदा बीमार पड़ जाते हैं, कुछ भी हो जाता है, XYZ, अगर आप हॉस्पिटल चले जाते हैं, 1-2 महीने तक भी आप हॉस्पिटल में रहते हैं, तो आपका जितना भी खर्चा होता है वो ये उठाती हैं, आपको एक पैनी नहीं देना पड़ता. और अगर आप इसके अलावा पब्लिक हेल्थ इंश्योरेंस के अलावा प्राइवेट हेल्थ इंश्योरेंसेज भी हैं, अगर आप प्राइवेट की तरफ जाते हैं तो प्राइवेट में आपका सारा खर्चा नहीं उठाया जाता, आपको पैसे देने पड़ते हैं. तो स्टूडेंट्स के लिए हाईली रिकमेंडेड है कि वो इन दोनों में से ही लें, पब्लिक हेल्थ इंश्योरेंस, ताकि कुछ मसला हो तो दे कैन ईजिली टैकल इट इन फ्यूचर, बिकॉज वी डोंट नो व्हाट्स गोइंग टू हैपन इन फ्यूचर. इसकी भी मैंने लिंक प्रोवाइड कर दी है. अच्छा, द लास्ट थिंग ऑफ माई प्रेजेंटेशन इज मैक्सिमम कॉस्ट फॉर एप्लीकेशन. ये एक एक चार्ट मैंने बनाया, जो मेरे फ्रेंड हैं, उन्होंने इतने पैसे खर्च किए थे टू अप्लाई फॉर जर्मनी. उन्होंने IELTS भी दिया था, GMAT भी दिया था, जर्मन लैंग्वेज कोर्स भी दिए थे. यू नीड टू सेंड योर डॉक्यूमेंट्स टू कोरियर, उसके पैसे, नोटराइजेशन कराने होते हैं उसके पैसे, अटेस्टेशन. अच्छा, एक सेमेस्टर फ़ी होती है. सेमेस्टर फ़ी इज़ बेसिकली नॉट योर ट्यूशन फीस, ये 144.40 यूरोस PKR में 28,000 बनते हैं बस. इस बेसिकली कि अगर आप अपनी सिटी में ट्रैवल करते हैं तो स्टूडेंट्स के लिए ट्रैवलिंग फ्री होती है, और अदर बहुत सारे अलाउंसेस होते हैं, तो ये उसकी फ़ी होती है, इट्स नॉट ट्यूशन फ़ी. कोरियर करेंगे अब यूनिवर्सिटी, वीज़ा की फ़ीस होती है 75 यूरोस. ओके, सो माई फ्रेंड ही अप्लाइड थ्रू कंसल्टेंट, उससे इतने पैसे मांगे थे. ब्लॉक कमा, ये लाजमी आपको पैसे देने होते हैं अगर आप विदाउट एनी स्कॉलरशिप अप्लाई करें. तो इट कॉस्ट हिम अराउंड, ब्लॉक अमाउंट जो था अराउंड, अगर पाकिस्तानी देखें तो हम 20,50,000 बनते हैं, और ये तो आपको चाहिए लाजमी. अगर आप एप्लीकेशन कॉस्ट देखें तो ये बनती है 3,78,000, इट्स टू मच. सो हाउ विल सी कि हम इसको रिड्यूस कैसे कर सकते हैं. जैसे मैंने बताया, वी डोंट नीड टू गिव IELTS, हम इसकी जगह इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट दे सकते हैं. अगर आपकी अच्छी GPA है तो आप GMAT नहीं दें, उसके बगैर भी एडमिशन हो जाता है. जर्मन लैंग्वेज कोर्स नहीं दें अगर आप किसी इंग्लिश कोर्स में अप्लाई कर रहे हैं. एक यूनी असिस्ट की फ़ीस आपको देनी होती है, दीज आर द फीस आपको देनी होती हैं. अगर हम इन सबको देखें, अगर द मेन थिंग कंसल्ट
एटेंड फीस. आई होप कि मैंने इस चीज़ को अच्छे से समझाया होगा. एंड आफ्टर दैट के आपको इवन जितनी बातें मैंने आपको डिटेल में बताई हैं, बहुत सारे कंसल्टेंट्स को भी ये बात नहीं बताऊँगी, आई कैन गारंटी दिस. तो उसकी भी फीस अगर हम माइनस कर दें तो ब्लॉक अमाउंट के तो पैसे आपको देने. उसके अलावा जो आपकी एप्लीकेशन कॉस्ट है, इट विल कॉस्ट यू अराउंड 68,000 ओनली. सो यू कैन सी दैट फ्रॉम 378,000 फॉर मिनिमम यू कैन अप्लाई फॉर ओनली 68,000, जस्ट लाइक 3,10,000 जो कि मैंने कोशिश करी आपके बचाने के अभी. ओके, आई होप मेरी बातें सबको समझ आई होंगी. और जो जो क्वेश्चन हैं सबके वो कमेंट बॉक्स में लिख दें, वो एट द एंड ऑफ द वेबिनार वी विल डिस्कस इट. एंड इसके अलावा मैं अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो जो लोग फीडबैक फॉर्म फिल करेंगे और उसमें रिक्वेस्ट करेंगे, उनको जो ऑर्गेनाइजिंग टीम है वो डॉक्यूमेंट शेयर कर देगी. और इसके अलावा और कुछ सवाल भी बचते हैं तो यू कैन आस्क द ऑर्गेनाइजर्स, दे कैन गिव यू माई लिंक्डइन प्रोफाइल और ईमेल, यू कैन कॉन्टैक्ट मी देयर. So thank you very much for this and wish you all a very best of luck. Now over to you. Mr. Zishan, the session was so interactive, so amazing that we didn't like to interrupt you in between, although we had a second speaker and she's going to speak now. We are late for the session, but it's just like everything was in